ये वायरल सिकल कटिंग हेड लेने के बाद आपका आधा काम वैसे ही आसान हो जाएगा। इसको लगाना बेहद सिंपल है। बस किसी भी लकड़ी या रॉड में अपनी जरूरत के हिसाब से फिट कीजिए और ये तैयार है एक्शन के लिए। इसके तेज और शार्प ब्लेड घास को बेहद साफ सुथरे और सटीक तरीके से काटते हैं, जिससे आपका लॉन या गार्डन एकदम प्रोफेशनल नजर आता है। ये प्रोडक्ट न सिर्फ आपका कीमती समय बचाता है, बल्कि मेहनत भी बहुत कम कर देता है। चाहे आप गार्डनिंग के शौकीन हो या किसान, ये एक ऐसा अटैचमेंट है जो हर टूल किट में होना ही चाहिए। कम्पैक्ट, असरदार और किफायती। इससे बेहतर डील शायद ही मिले। लिंक नीचे दिया गया है। आज ही ऑर्डर करें और खुद फर्क महसूस करें।